Welcome to our channel. किट्टू किड्स ज्ञान में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे एनिमल्स एंड देयर बेबीज नेम, जानवरों और उनके बच्चों के नाम। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता और डॉग के बेबी को कहते हैं पपी। ये है कैट। कैट मीन्स बिल्ली और कैट के बेबी को कहते हैं किटन। ये है काऊ। काऊ मीन्स गाय और काऊ के बेबी को कहते हैं काल्फ। ये है लॉयन। लॉयन मीन्स शेर और लॉयन के बेबी को कहते हैं कब। ये है हैन। हैन मीन्स मुर्गी और हैन के बेबी को कहते हैं चिक। ये है डक। डक मीन्स बत्तख और डक के बेबी को कहते हैं डकलिंग। ये है शीप। शीप मीन्स भेड़ और शीप के बेबी को कहते हैं लैम्ब। ये है पिग। पिग मीन्स सुअर और पिग के बेबी को कहते हैं पिगलेट। ये है रैबिट। रैबिट मीन्स खरगोश और रैबिट के बेबी को कहते हैं बनी। ये है गॉट। गॉट मीन्स बकरी और गॉट के बेबी को क्या कहते हैं किड। ये है फ्रॉग। फ्रॉग मीन्स मेढक और फ्रॉग के बेबी को कहते हैं टैडपोल। ये है बटरफ्लाई। बटरफ्लाई मीन्स तितली और बटरफ्लाई की बेबी को कहते हैं कैटरपिलर। ये है पांडा। पांडा मीन्स पांडा। पांडा के बेबी को कहते हैं कब। ये है हॉर्स। हॉर्स मीन्स घोड़ा। हॉर्स के बेबी को क्या कहते हैं फॉल। ये है डोंकी। डोंकी मीन्स गधा और डोंकी के बेबी को कहते हैं कॉल्ट। ये है बफेलो। बफेलो मीन्स भैंस और बफेलो के बेबी को कहते हैं काफ। ये है जेब्रा। जेब्रा मीन्स जेब्रा। जेब्रा के बेबी को कहते हैं फॉल। ये है मंकी। मंकी मीन्स बंदर और मंकी के बेबी को क्या कहते हैं इन्फेंट। ये है आउल। आउल मीन्स उल्लू और आउल के बेबी को क्या कहते हैं आउलेट। ये है रैट। रैट मीन्स चूहा। रैट के बेबी को क्या कहते हैं पप। ये है टर्टल। टर्टल मीन्स कछुआ और टर्टल के बेबी को कहते हैं हैचलिंग। ये है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी और एलिफेंट के बेबी को क्या कहते हैं काफ।